गाइस जैसे में कई बार आप चीख के समय आपके फेफड़े की हड्डी टूट जाती है, तो ऐसे में डॉक्टर उसे कैसे ठीक करता है, ये 3D एनिमेशन के हिसाब से देखते हैं। सबसे पहले तो डॉक्टर आपके सीने में एक कट लगा देता है, फिर उस कट को वेटनर की मदद से उसे थोड़ा चौड़ा कर देता है, फिर टूटी हुई हड्डी को डॉक्टर उस लेवल पे लेके आता है। तो टूटी हुई हड्डी के ऊपर एक मेटल की चिपकाता है जिसमें 25 से ज्यादा ऑयल होते हैं और उस ऑयल में स्क्रू लगाने होते हैं। डॉक्टर उस ऑयल की पट्टी में लगाता है, इस प्रकार से आपकी वो हड्डी है जो जुड़ जाती है। आसान है ना 3D में कॉन्सेप्ट को समझना। इसी बात के लिए वीडियो को एक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।